सो हाय एवरीवन, आप सबका फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं एक बहुत ही अच्छा फ़ैन बनाने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करता हूँ आज की मज़ेदार वीडियो। तो फ्रेंड्स, इस फैन को बनाने के लिए मैं पीवीसी पाइप का यूज़ कर रहा हूँ। तो आप लोग देख सकते हो उसका मेजरमेंट। फ्रेंड्स, ये सब पीवीसी पाइप को मैं पहले से ही काट के लेके आया हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। तो इस प्रकार से मैं फ्रेंड्स देख सकते हो, इसका ये 6 पीस पीवीसी पाइप का शीट है। उसके बाद फ्रेंड्स, ये 9 वोल्ट का बैटरी, ये फ्रेंड्स 6 to 9 वोल्ट डीसी मोटर, ये है हमारा 50K का पोटेंशियोमीटर। आप चाहे तो इसको नहीं भी यूज़ कर सकते हो। ये ऑन ऑफ स्विच। ये सारे के बाद हमको चाहिए एक ओल्ड फैन इस प्रकार का। तो फ्रेंड्स, आप हमारे इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। तो देख सकते हो मैं इस प्रकार के मार्क करके सेंटर पॉइंट को निकाल रहा हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पर एक चाकू की मदद से होल्ड कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, ये सारे हो जाने के बाद मैं यहाँ से इसको ग्लू लगाकर चिप कर देता हूँ। तो देख सकते हो फ्रेंड्स। उसके बाद फ्रेंड्स, मैं एक 9 वोल्ट का बैटरी कनेक्ट कर लेता हूँ इस प्रकार से, और मैं और उसको यहाँ पर इससे जॉइन कर देता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स, मोटर को निगेटिव वायर को सोल्डरिंग कर देता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स, पॉजिटिव वायर को स्विच के होते हुए मैं मोटर को कनेक्ट कर देता हूँ। तो देख सकते हो फ्रेंड्स आप। फ्रेंड्स, इस पर प्रोपेलर को मैं इस प्रकार से लगा देता हूँ। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, ये काम ज़्यादा मुश्किल नहीं है। तो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ एक बार। इस प्रकार से मैं ग्लू लगाकर शिप कर देता हूँ और दूसरी तरफ से भी मैं एक शिप कर देता हूँ इस प्रोपेलर को। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, ये आप काफ़ी अच्छे से करना, यही हमारा मेन पार्ट है। फ्रेंड्स, मेरा ये सारी प्रोपेलर लग जाने के बाद मैं यहाँ पर होल्ड कर देता हूँ।
सब कुछ फ्रेंड्स हो जाने के बाद अब हमें इसको पेंट कर देता हूँ। तो मैंने प्रोपेलर को ब्लैक पेंट से कर दूंगा और हमारे जो नीचे का मोटर और उसके पार्ट है उसको मैं रेड कलर कर देता हूँ। तो देख सकते हो इस प्रकार से मैं ब्लैक कलर कर देता हूँ। फ्रेंड्स वीडियो अच्छा हुआ तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और हमारे चैनल एसके टेक्नोलॉजी लैब को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इसे मोस्ट इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए मैं मिलती हूँ ऐसे ही और एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड्स बाय बाय।